अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की वीडियो ख़ास स्पेशल रमज़ान के हवाले से। इस वीडियो में हम लोग बनाने वाले हैं चिकन चीज़ कटलेट्स, जिसके लिए हम लोगों ने सबसे पहले लिया है आलू को बॉईल कर लिया इनको। और ये हम लोगों ने लिया है 1 किलो आलू। 1 किलो आलू लिया है। उसके बाद हम लोगों ने इसमें ऐड करेंगे चिकन को हम लोगों ने बॉईल कर, आलू को हम लोगों ने श्रेड कर लिए बॉईल करके। ये हम लोगों के पास आधा किलो चिकन है। इसके बाद हम लोग लेंगे इसके अंदर एक हम लोग छोटी प्याली लेंगे हम लोग कैबेज। इसको हम लोगों ने थोड़ा सा ऑयल फ्राइंग पैन में इसको सोते कर लिया हुआ है कद्दूकश कर। और ये हम लोगों ने चीज़ को कद्दूकश कर लिया। ये हम लोगों के पास है चेडर चीज़। ये बहुत ज़्यादा इसका जायका जो होता है, इसके टेस्ट को इन्हेंस कर देती है। अब हम लोग इसमें अपनी स्पाइसेस को ऐड करेंगे। हम ब्लैक पेपर ऐड कर रहे हैं 1 टेबलस्पून। हाफ़ टेबल स्पून हम लोग सॉल्ट ऐड करें। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली इसको चेंज कर सकते हैं। इसके बाद हम लोग ऐड करेंगे इसमें 1 टेबलस्पून सोया सॉस। और हाफ़ टी स्पून हम लोग इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला पाउडर। हम लोग अब ऐड कर रहे हैं रेड चिली पाउडर हाफ़ टेबल स्पून। अब हम लोगों ने इसमें ऐड किया 1/2 टी स्पून चिली पाउडर। अब हम इन सब चीज़ों को आपस में मिक्स करेंगे और फिर आएंगे। ये हम लोगों ने इसको मिक्स कर लिया। अब हम लोग इसके शेप्स अपने अकॉर्डिंगली इसको शेप्स दे देंगे। मैं ज़्यादातर प्रेफर करती हूँ कि इसको ओवल शेप दूँ, क्योंकि और भी डिफरेंट चीज़ें रमज़ान में बनाई जाती हैं और ये शेप्स डिफरेंट होने से हम लोगों को पहचानने में भी आसानी हो जाती है कि ये कौन सी चीज़ है। क्योंकि जब इसको हम लोग फ्रीज़ कर देते हैं फिर सबकी शक्ल एक जैसी हो जाती है, तो इसलिए मैं डिफरेंट शेप्स देना पसंद करती हूँ। ये देखिए, ये मैं इनकी शेप्स दे रही हूँ इनको। ये देखिए, ये हमारे कटलेट्स बनकर तैयार हो गए हैं। आपको भी अगर मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आगे वाली वीडियोस भी आपको मिलती रहें। अल्लाह हाफ़िज़।